डॉक्टर वीरेंद्र आपका स्वागत करता हूं वीरेंद्र आयुर्वेदा चैनल पर। मैं आपको दमा का एक जोग बतला रहा हूं। बड़ी कटेरी का बीज आप उसको ले ले और पीपल का वृक्ष का पत्ता, जो पीपल का वृक्ष होता है उसका पत्ता दोनों को बुक दे, यानी घामा में सुखाकर दोनों को बुक दे। बुकने के बाद एक बढ़िया सुरक्षित बर्तन में उसको रख दे और दोनों का मात्रा बराबर ले और 250 मिलीग्राम प्रातः, 250 मिलीग्राम संध्या को जल के साथ सेवन करे तो सीना में कफ जम गया हो या श्वास का वेग तीव्र गति से चल रहा हो, उसमें रोगी जो है सांस लेते लेते उसका दम लगता है कि घुट रहा है, उसमें इस दवा का सेवन करने से बहुत अच्छा लाभ करता है। और 3 से 4 मंथ तक लगातार इस दवा का सेवन करें और कैसा हो, दमा हो या श्वास का रोगी हो, नया हो या पुराना हो, तो सभी में अच्छा लाभ करता है। और आपको दूसरा एक जोग बतला रहा हूँ। खांसी का अदरक का रस आधा चम्मच ले ले और मध मिलाकर 4 बार या 5 बार चाटने से कैसा हो, सूखा खांसी हो, बलगम नहीं निकल रहा हो या खखार बाहर नहीं आ रहा हो, उसमें यह दवा जो है से बहुत अच्छा कारगर है और बहुत अच्छा फायदेमंद है। आप अदरक का रस और मध लेकर खांसी में इसका सेवन करने से बहुत अच्छा लाभ करता है। और इस वीडियो देखने के लिए मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूँ और वीडियो पर शेयर एवं कमेंट जरूर करें।